भाइयों बहनों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे ही बड़े शख्सियत की। आपका नाम बताइए। मेरा नाम मुन्ना है। मैं अहमदनगर से बिलोंग करता हूँ। अच्छा, तो आपकी अभी करंट क्या इनकम है? 1700 रुपए। मतलब ये आपके बैंक खाते में आ गए? हाँ, आ गए। अच्छा, तो आगे आगे 1-2 साल में आप अपने आप को कहाँ देखते हैं? मैं डायमंड बन के आऊंगा। ओह, तब आपकी इनकम क्या होगी? 1 लाख रुपए रोकड़ा। क्या बात है, क्या बात है। ये कट कर दे भाई, निकाल जल्दी। ये ले पैसे, वो चेन भी दे। गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है।